कविश प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। कविश कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। कविश समवन इज़ कॉलिंग यू। कविश जी कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आया हूँ कविश नाम की रिंगटोन। कविश आपको रिंगटोन कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और मेरे चैनल FA99 को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। कविश थैंक यू सो मच।